अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ये इन्फिनिक्स का मॉडल है हॉट एंड प्ले। इसका प्रॉब्लम स्पीकर का है। इसकी जो कानों वाली आवाज़ है ना वो भी कम है, तो जो सॉन्ग है वो भी बिल्कुल स्लो आ रहे हैं, उनकी आवाज़ भी बहुत कम है। तो अब इसका जो स्पीकर और रिंगर एक ही है दोनों, तो अब इसको चेंज करते हैं। इसकी रिप्लेसमेंट कैसे करनी है मैं आपको दिखाता हूँ। ये मैं मोबाइल को ओपन कर रहा हूँ, साथ साथ आपको दिखाता हूँ कैसे इसको ओपन करना है। जस्ट आपको एक पेचकस चाहिए जिससे आप इस मोबाइल को ओपन कर सकते हैं। ऐसे ही आपने ओपन करना है। तो ये फिंगरप्रिंट है, इसे आपने एहतियात से उतारना है क्योंकि इसकी स्टेप बहुत नाजुक होती है। ऐसे ही आपने उतारनी है। इसके नीचे भी एक पेच लगा हुआ और जो साथ साइडें हैं सारी, उन पर भी ऐसे ही पेच लगे हुए हैं, वो आपने ऐसे ही उतार लेने हैं। एहतियात से उतारने हैं, जल्दबाजी नहीं करनी। ये नीचे ये देखें ना कि इस पर भी पेचकस से की मदद से मैंने पेच उतारा है। ऐसे ही आपने उतार लेने। ये इधर भी ऐसे ही लगे हुए हैं, तो आपने ये भी पेच उतार लेने। ये कंपनी वालों की तरफ से एक टेप लगी हुई है, तो आपने वो उतार के इसके नीचे पेच लगे हैं वो भी उतारने हैं। ऐसे ही आपने ये टेप उतार लेनी है और नीचे ये देखना ये पेज लगा हुआ है, इसको भी आपने उतार लेना है। अक्सर कस्टमर जो आते हैं ना वो कहते हैं कि हमारा जो मोबाइल है किसी कारीगर ने डैमेज कर दिया है। वो ऐसे ही जो पेच लगा हुआ होता है ना वो ओपन नहीं करते, जो इनर होती है वो डैमेज हो जाती है। जल्दबाजी नहीं करनी। ये ऐसे एक चिमटी की मदद से आपने ऐसे इसकी जो बैक डब्बी है इसको आपने ओपन करना है। ये मैंने खोल लिया है ऐसे ही। तो सबसे पहले आपने देखना है इसका रिंगर। तो आपने इस रिंगर को उतारना है और जहाँ से इनकी आवाज़ आती है जो जाली लगी हुई है, तो आपने सबसे पहले ऐसे ही रिंगर को उतार लेना है। जी, ऐसे ही चिमटी की मदद से आपने निकालना है। स्पीकर वाली जो जाली वाली साइड होती है ना, उससे आपने चिमटी जो है ना एहतियात से लगानी है, कहीं उसमें सुराख ना हो जाए। तो ऐसे ही आपने निकाल लेना है ये स्पीकर। इसको रिंगर भी कहते हैं और स्पीकर भी कहते हैं। तो ये ऊपर जाली लगी हुई है, इसको भी आप उतार लें। ऐसे ही आपने एक चिमटी की मदद से उतारना है। उतार कर आपने एक आपको चाहिए जो सुई, पेन सुई हो, कोई भी ऐसी सुई ले लेना है। इस सुई की मदद से आपने ऐसे ही जिधर रिंगर की सामना है ना, ऐसे ही आपने उधर सुराख करने हैं। हल्की हल्की जो पेन से सुराख कर लेने हैं। अगर आपने चेक करके देखना है कि अगर सुराख करके आपका जो स्पीकर की आवाज़ बिल्कुल ठीक हो गई है, तो आपने यही स्पीकर जो रहने देना। अगर नहीं ठीक हुई फिर आपने चेंज करना है। फिर आपने कस्टमर से अपनी मजदूरी ले लेनी है। तो अगर रिंगर चेंज किया फिर आपने रिंगर के पैसे ले लेने हैं। ऐसे ही आपने स्पीकर को, जो स्पीकर वाली जगह है, आपने ऐसे ही साफ़ कर लेनी है। इस पर मिट्टी वगैरह पड़ जाती है तो इसके जो सुराख हैं वो बंद हो जाते हैं। सुई की मदद से आपने ऐसे के सुराख जो है ना सारे ओपन कर लेने हैं, टच और एलसीडी बचाकर। ये रिंगर मैंने उतार लिया है। इसका जो रिंगर न्यू मैंने डाल लिया है, लेकिन इसकी जो आवाज़ है ना वो स्पीकर में भी मसला था, तो लेकिन मैंने इसका रिंगर चेंज कर दिया है। ये स्पीकर मैंने मोबाइल वाला ओरिजिनल डाला है क्योंकि उसकी आवाज़ बहुत बेस्ट होती है, वही मैं डाल के देता हूँ कस्टमर को। अब इसकी फिटिंग करते हैं। जो पेच आपने उतारे हैं वही लगाने हैं, दूसरे नहीं लगाने, क्योंकि इसके जो पेच है ना वो इस मॉडल के ही लगाने हैं। क्योंकि अगर और किसी मॉडल के लगा दिए तो एलसीडी डैमेज होने का डर होता है। अब इसको ऑन करते हैं, चेक करते हैं इसकी आवाज़ ठीक हुई कि नहीं। पहले मैंने चेक की थी, वो उसकी मैं वीडियो नहीं बनाई, अब चेक करके दिखाता हूँ। ये ज़बरदस्त आवाज़ आ रही है, बिल्कुल ओरिजिनल। तो इसका रिंगर भी मैंने चेंज कर दिया है। इसके जो सुराख थे मिट्टी पड़ी थी लेकिन वही मैंने निकाल दी है। लेकिन ऐसे ही आपने मोबाइल का जो स्पीकर और रिंगर चेंज कर लेना है। अगर सुराख बंद हो ऐसे ही आपने इसके सुराख खोल लेने हैं। वीडियो अच्छी लगी है
वीडियो को लाइक कर देना और एक कमेंट अच्छा सा कर देना।